तो भाई लोग, अभी मेरी ब्लैक बर्ड पीछे खड़ी है और आप लोग को बताते हैं कि ये जो मेरा गाड़ी है 16,000 किलोमीटर प्लस चल चुकी है और इसका जो एग्जॉस्ट का आवाज़ है अभी वो आप लोग को सुनाते हैं। आ जाओ। 16,000 गाड़ी प्लस चल चुकी है और इसका एग्जॉस्ट का आवाज़ सुनो।